मोमोज का नाम सुनकर किसके मुंह में पानी नहीं आता? भाई मेरे तो बहुत ज्यादा आता है। और मोमोज से ज्यादा तो टेस्टी लगती है उसकी चटनी। सो गाइज, वेलकम बैक टू द चैनल। मेरा नाम दीप्ति है। आज की जो रेसिपी होगी मोमोज की रेसिपी होगी और बहुत ही इजी रेसिपी है। आज हम बनाएंगे सोया मोमोज, क्योंकि कैबेज में कोरोना वायरस के बहुत ज्यादा दिन तक रहने के चांसेस होते हैं, तो कैबेज वाले मोमोज हम अवॉइड करेंगे। हम लोग बहुत ही हेल्दी मोमोज आज ट्राई करेंगे। सो लेट्स कम। तो सबसे पहले हम जो है ना मोमोज का डो तैयार करेंगे। ये मेरे पास है 1 कटोरी मैदा, स्वाद अनुसार नमक और 1 गिलास पानी से हम इस डो को तैयार कर लेंगे। पहले हमें बहुत थोड़ा पानी डालना है और इस पानी को डाल के हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब जितना हमें पानी की जरूरत है हम थोड़ा सा और लेंगे। डो तैयार करते हुए हमें इस बात का ध्यान रखना है कि पानी बहुत ज़्यादा ना हो जाए और डो जो है बहुत ज़्यादा गीला ना हो जाए। पहले हम थोड़े से पानी से इस डो को जो है बाइंड कर लेंगे और उसके बाद अगर हमें एक्स्ट्रा वाटर की ज़रूरत होगी तो हम बहुत थोड़ा थोड़ा करके लेंगे, क्योंकि अगर हम पानी थोड़ा थोड़ा करके लेंगे तो हम ऐड कर सकते हैं बाद में भी, बट अगर एक बार डो गीला हो जाएगा तो फिर आपको मैदा ही ऐड करना पड़ेगा इसमें। किसी भी चीज़ को सॉफ्ट बनाने के लिए उसके जो डो का रोल होता है ना वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। अगर हमारा डो सॉफ्ट होगा तो हमारी रोटियां मोमोज उतने ही सॉफ्ट बनेंगे। यहाँ पर जो है मेरा डो तैयार होने वाला है। डो को अच्छे से बनाने के लिए कम से कम 5 से 6 मिनट का टाइम लगता है। सो यहाँ पर जो डो है बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब इसके ऊपर जो है मैं 1.5 चम्मच तेल डाल देती हूँ। इसको हम ऐसे वापस दोबारा अच्छे से उछल लेंगे और इसको हम अब 10 से 15 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। सो यहाँ पर जो है अब हम तैयार कर रहे हैं मोमोज की स्टफिंग और मैं डाल लेती हूँ थोड़ा सा तेल। सो यहाँ पर जो है मेरा तेल अच्छे से गर्म हो गया। इसमें ऐड कर रही हूँ मैं सबसे पहले जीरा। जैसे ही जीरा स्प्लटर होगा हम ऐड करेंगे इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन और इसको हम 1 से 2 मिनट भून लेंगे। इसमें ऐड कर रही हूँ मैं ऑनियन। तो प्याज को 1 से 1.5 मिनट भूनने के बाद मैं इसमें ऐड करूंगी स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया। इसको जो हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। मेरे टमाटर भी बहुत अच्छे से भुने नहीं है तो उससे पहले मैं ऐड कर रही हूँ इसमें मटर। मेरे पास जो है थोड़ी सी रेड कैप्सिकम थी, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप ग्रीन कैप्सिकम भी ऐड कर सकते हैं। इसको भी हम डाल देंगे अच्छे से और फिर मिक्स कर देंगे, क्योंकि खाली न्यूट्रीला का टेस्ट उतना अच्छा नहीं लगता। अगर इसमें वेजिटेबल्स डल जाए तो इसका टेस्ट जो है बहुत अच्छा लगता है खाने में। स्पेशली न्यूट्रीला का जो कॉम्बिनेशन है ना वो शिमला मिर्च के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो अब हम जो है इसे 3 से 4 मिनट गला लेंगे। टमाटर, कैप्सिकम एंड मटर जो है अच्छे से गल चुकी है। अब इसमें हम न्यूट्रीला छोड़ देते हैं। यहाँ पर जो है मेरी कलरफुल यमी सी स्टफिंग तैयार है और ये एकदम रेडी हो चुकी है बनके। तो अब इसको जो है हम 5 से 10 मिनट तक ठंडा होने देते हैं। अब चेक कर लेते हैं हमारे आटा कैसा हो गया है। ये एकदम सॉफ्ट हो गया जैसा हमें चाहिए था और इसको हम एक बार फिर दोबारा ठीक कर लेते हैं। इतनी देर में मैं मोमोज तैयार करूंगी। यहाँ पर जो है मैंने पानी ऐसे गर्म होना रख दिया है और हम इसे बिल्कुल देसी जुगाड़ से बनाएंगे। मेरे पास ये इडली बनाने का है और मैं इसमें ही इस मोमोज को बना लूंगी ऐसे करके। सो अभी पानी गर्म होने देते हैं हम पहले। सो यहाँ पर हम लेंगे छोटी छोटी गोलियां, इसको जो हम ऐसे बेल लेंगे और मैदा है, थोड़ा ताकत लगा के बेले तो ज़्यादा ठीक रहता है। अब ये रोटी तैयार हो गई है। अब इसके अंदर जो है मैं ऐसे करके स्टफिंग डाल दूंगी और स्टफिंग डालने के बाद हम इसको नीचे रख के एक कोना ऐसे पकड़ के ऐसे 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 शेप आप कुछ भी दे सकते हो, वो आपके ऊपर है। तो यहाँ पर जो है ना मेरे मोमोज रेडी हो चुके हैं। अब जो है हम इसे इडली के इस जार में रख लेते हैं और उससे पहले जो है मैंने मेरे हाथों में थोड़ा सा तेल ले लिया जो मैं इस पे लगा देती हूँ। और अब हम एक एक करके मोमोज इसमें रख देंगे।
इसको जो है हम इसमें नीचे रख देंगे और इसे अब हम 10 मिनट के लिए ढक देंगे। सो गाइज यहाँ पर अब टाइम आ गया है चेक करने का कि मोमोज बन गए क्या। सो यहाँ पर जो है मोमोज रेडी हो गए हैं और अब इन्हें हम बाहर निकाल लेते हैं। तो ये देखो कितने यम्मी लग रहे हैं और अब हम इन्हें एक एक करके बाहर निकाल लेते हैं। वाओ, सो यम्मी। और जो बच्चों को ना बिल्कुल कंट्रोल नहीं हो रहा खाने के लिए क्या खाना है आपको? बस अभी 2 मिनट में देते हैं। सो अब हम इन्हें सर्व कर लेते हैं। वाओ, देखो कितने यम्मी दिखाई दे रहे हैं। तो अब जो है टाइम आ गया है इनको टेस्ट करने का। और ये जो टमाटर की चटनी है, लाइक मोमोज की जो चटनी है, वो भी हमने घर में ही बनाई है। तो अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हो तो इसके नेक्स्ट वाली वीडियो में वो आपको इसकी रेसिपी मिलेगी। तो अब मैं जो है टेस्ट करके देख लेती हूँ। अब जो टाइम मुझसे बिल्कुल कंट्रोल नहीं हो पा रहा है और अब मैं इसे टेस्ट करके देख लेती हूँ कैसे बने हैं। इट इज सो यम्मी। लग ही नहीं रहा है कि हमने घर पे बनाया, ऐसा लग रहा है कि हम जाके अभी भी 10 रुपए के 5 मोमोज रेडी पे खा रहे हैं। तो ये बहुत टेस्टी बने हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना और कमेंट करके बताना कि रेसिपी कैसी लगी। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लेना।